राम राम भाई सरिया ने। तो मैं चला एक अद्भुत सफ़र में काफ़ी सालों के बाद, और वो भी ट्रेन में। और पहुंच गया सीधा खम्मम, जो है तेलंगाना में। वहाँ किए मैंने काफ़ी मरीजों पे ऑपरेशंस, और वो भी माइक्रोवेव नामक लेज़र से। फिर आए हुए कुछ महानतम डॉक्टरों से कुछ सीखा और कुछ सिखाया। फिर आई प्रेस कॉन्फ्रेंस की बारी। शुक्र है कि वहाँ हमारे डॉक्टर साहब थे, जो मेरा इंग्लिश को तेलुगु भाषा में बता पा रहे थे। और वो है ना, वर्क हार्ड एंड पार्टी हार्ड। सो लगाए जोरदार वाले कुछ ठुमके। सो ऐसा कुछ रहा मेरा यादगार सफ़र। बाय बाय।